हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप सभी अच्छे होंगे। और आज हम करने वाले एक और पीसी बिल्ड। और ये पीसी होने वाला है एकदम सस्ते और कम बजट के अंदर। और इसके अंदर कस्टमर को करना था गेमिंग और एडिटिंग काम, वो भी बिना ग्राफिक कार्ड के। तो देख सकते हो इसके अंदर जो हमने कंपोनेंट का यूज़ किया है, उस कंपोनेंट के अंदर आप बिना ग्राफिक कार्ड के नॉर्मल गेमिंग और एडिटिंग आसान तरीके से कर सकते हो। और कस्टमर इससे ये सारे प्रोडक्ट ऑनलाइन देख के आए थे। और भाई साहब इसके अंदर हमने क्या क्या कंपोनेंट का यूज़ किया, चलो बताते हैं। सबसे पहले प्रोसेसर की बात करें तो हमने इसमें यूज़ किया Ryzen 5 8600G वाला ये प्रोसेसर, जिसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड मिलता है। और इसके अंदर मदरबोर्ड यूज़ किया B650 गेमिंग प्लस वाईफाई वाला, जो दिखने में और वर्क के अंदर एकदम शानदार क्वालिटी के साथ मिलता है MSI का ये। और इसके अंदर सबको ठंडा ठंडा करने के लिए हमने कूलर का यूज़ किया है, कूलर मास्टर का 212 हाइपर फैन। और इसके अंदर हमने रैम यूज़ की है 16GB T-Force डेल्टा की DDR5 16 6000 मेगाहर्ट्ज़ की है ARGB रैम। और इसके अंदर हमने ये रैम दिखने में और वर्क में एक नंबर रैम है। और इसके अंदर हमने SSD का यूज़ किया 512 WD की ब्लू वाली SATA और NVMe। SATA के अंदर कस्टमर को डेटा सेव करना है और NVMe के अंदर अपन विंडो इंस्टॉल करने वाले हैं। और इसके अंदर सबको पावर देने के लिए मैंने पूरी पीसी को पावर देने के लिए SMP यूज़ किया, कूलर मास्टर की 650 ब्रॉन्ज वाली नॉर्मल SMP। और अब करते हैं फटाफट से अपने पीसी बिल्ड की वीडियो स्टार्ट। तो वीडियो बने रहना, लास्ट तक देखना।
फाइनल दोस्तों अपना पीसी असेंबल का पूरा काम हो चुका है और देख सकते हो फाइनल लोग अपन पीसी का एकदम आरजीबी के साथ। और ये जो कैबिनेट है ARGB, इसके अंदर अपन लाइटिंग भी चेंज कर सकते हैं और एकदम शानदार पीसी बिल्ड हो गया कम बजट के अंदर। तो वीडियो देखो, इसके फुल वीडियो देखो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसे मजेदार वीडियो के साथ, और सब्सक्राइब एंड लाइक तो कर लो ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए। तो तक बाय बाय टाटा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।